तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका फ्री का प्रो बंदा और मैं आज आपको दिखाऊंगा मैं itel a44 में रिंगटोन कैसे सेव करते हैं। कोई कोई रिंगटोन सेव नहीं कर सकते रह सकते हैं, समझ में नहीं आता वो लोग को। मैं दिखा देता हूँ। मेरा मोबाइल itel a44 का ही है। तो सेटिंग्स में जाइए और इधर आप ढूंढिए ऑडियो प्रोफाइल्स। ठीक है, इधर तो अभी कुछ नहीं दिखा रहा है, कुछ रिंगटोन का कुछ नहीं दिखा है। आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ जायल पे मार देना है और एडिट पे मार देना है। अभी इधर आ गया रिंगटोन, सिम वन कॉल रिंगटोन। अगर आप इधर कोई भी चूज़ करते हैं, मैं जैसे बोल रहा है भंडारी जैसे करके रखा हूँ। ठीक है, तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ। ठीक है, तो फिर से दिखा देता हूँ हम। देखिए, ठीक है, ठीक है, आपको ओके मार दीजिए, हो जाएगा इधर। तो इसके साथ मैं अलविदा लेता हूँ आपसे। बाय बाय, टाटा, फिर मिलेंगे इस और एक वीडियो पे।